हेलो दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी। मैं आशा करता हूं कि आप बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों मैंने पहले एक वीडियो में ये रिपेयर किया था। इससे पहले की जो वीडियो थी उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही थी, इसमें शॉर्टिंग थी फुल। ठीक है, ये हमने रिपेयर करके एक तरफ कर दिया। इसमें वही आईसी वाईसी ख़राब निकली थी और भी चीज़ें थी, वो हमने आपको दिखाई थी। रेजिस्टेंस वगैरह भी ख़राब थी कुछ। अब मेरे पास सेम ऐसा ही होम थिएटर एक और आया है, क्योंकि मैं इसलिए दिखा रहा हूँ। बहुत से भाई ये बोल रहे हैं कि भाई वही है, क्योंकि देख सकते हैं यहाँ पे मैन लीड भी अलग है और ये होम थिएटर थोड़ा सा डिफरेंट है इससे, पर देखने में बिल्कुल सेम है। तो चलिए मैं एक बार सेट को ऑन करता हूँ। इसमें प्रॉब्लम क्या है, बिल्कुल नो वॉइस में है। इसमें कोई भी साउंड नहीं है। यहाँ पे कार्ड वगैरह भी चल रहा है और कोई शॉर्टिंग भी नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर मैं इसे यहाँ से ब्लूटूथ से कनेक्ट कर रहा हूँ तो देखो मैंने ब्लूटूथ पे गया। ब्लूटूथ पे जाने के बाद ये कनेक्ट भी होगा। देखो मैजिक स्टार्ट दूसरा है, एक पहला मैजिक स्टार्ट था। चलो मैं अपना कोई भी एक सॉन्ग भी प्ले कर लेता हूँ। ये देखो जी, ये देख लो, मैंने सॉन्ग भी प्ले कर लिया, लेकिन यहाँ पे सेम प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, आवाज़ भी बढ़ा लेता हूँ। ये देख लो सॉन्ग प्ले है। ठीक है, यहाँ पे देखो। और ये आवाज़ देख लो भाई, ये देख लो ये देख लो। ठीक है, फुल है। इससे ज़्यादा तो फुल होगी नहीं इसमें। ये बढ़ा दी लेकिन कोई भी साउंड नहीं है। तो चलिए इसे दोस्तों यहाँ पे काउंटर पे रखते हैं और इसको एक बार जो है ना खोल के देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आई। तो हम इसे रख लेते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों हमने ये काउंटर पे रख दिया और इसके यहाँ पे अभी देख सकते हैं सारे पेज खोल दिए। अब एक बार सेट को खोल के देख लेते हैं क्या कंडीशन है और क्या कहता है इसका सर्किट, और इसको देखेंगे। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ ज़्यादा जो ना जल जुला भी रहा है। देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्निंग हो रही है। ठीक है, ये देख सकते हैं। ठीक है, और अब इसमें वोल्टेज वगैरह देखेंगे और ट्यूटर भी नहीं चल रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये वायर भी पिघले हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वायर भी पिघले हुए हैं ट्रांसफार्मर के। तो चलिए हम सर्किट को एक बार थोड़ा सीधा कर लेंगे। सर्किट हमने यहाँ पे रख लेंगे तो आप देखेंगे जो ट्रांसफार्मर के जो वायर हैं वो भी यहाँ पे पिघले हुए हैं। और ये तो हमारा सर्किट यहाँ से जल ही रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब इस आईसी को हम यहाँ से बाहर निकालेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं बैक साइड पे ट्रैक भी जले हुए हैं कुछ, ये देख सकते हैं ट्रैक भी जले हुए हैं। तो अभी ट्रैक व्रैक जल रहे हैं तो सीधी सी बात है कुछ और भी फॉल्ट होगा। तो यहाँ पे हमें पहले जो इसकी वायर की गुच्छी है इसको खोल लेना है। तो हम वायर की गुच्छी को यहाँ से खोल लें, क्योंकि इससे क्या है कि ये रिपेयर करने में थोड़ा सा आसान हो जाता है। ये देख सकते हैं अब ये रिपेयर करने में थोड़ा सा आसान हो जाएगा। यहाँ पे देखिएगा। अब हमें करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों जो इसके वोल्टेजेस हैं उनको बनाना है। तो ट्रांसफार्मर के जो वोल्टेज हैं वो बनाने के लिए हमें करना क्या होगा, पहले इसको थोड़ा सा सही तरीके से रख लेते हैं। और ये एंटीने का तार है। ये वायरिंग करने से पहले भाई हमें रिपेयर का भी सोचना चाहिए किस तरह से होगा। तो यहाँ पे हमने रख लिया। अब दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे जो ये प्रॉब्लम आप देख सकते हैं, ट्रांसफार्मर के वायर भी जले हुए हैं। ठीक है, तो इनको भी नए लगाना पड़ेगा हमें, क्योंकि यहाँ से वोल्टेज जो है चली गई होगी। सीधी सी बात है। ये हम एक बार चेक कर लेते हैं, पहले आपको दिखा देते हैं। क्योंकि जब यहाँ से ट्रांसफार्मर के वायर इस कंडीशन में है तो कंडीशन बहुत सारी चीज़ें वो बन सकती हैं इसमें। तो सेट को ऑन किया। सेट को ऑन करने के बाद यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे। तो चेक कर लेते हैं ट्रांसफार्मर की जो वोल्टेज है। देखो 25, यहाँ पे 12 वोल्टेज तो ठीक बननी है। इन ट्रांसफार्मर के वायर मेल्ट हुए हैं, लेकिन जो इधर जाने वाली लाइन है ना, ये ट्रैक्स यहाँ पे आप देखेंगे, ये देखिए ये जो ट्रैक्स हैं यहाँ पे, ये वोल्टेज इसके ट्रैक है। यहाँ पे आप देखेंगे अगर मैं इस ग्लू को हटाता हूँ ना, तो इस ग्लू से साफ साफ पता लगता है। थोड़ा सा हार्ड है ये, हटा लेंगे इसको। ये देखो, ये देखो इस ग्लू के नीचे जो है हमारे ट्रैक गए हुए हैं ना, ये देखो ये पॉजिटिव का ट्रैक मतलब निगेटिव का ट्रैक है और वो वहाँ पे पॉजिटिव का ट्रैक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जले हुए हैं पूर्ण रूप से। तो हम क्या करेंगे, अब इस आईसी को एक बार रिसोल्ड कर मतलब सोल्ड डिसोल्ड करके बाहर निकाल लेंगे। और ये जो वायर आपस में चिपक रहे हैं इन पे टेप लगाएंगे अच्छे से। ये देखो, ये देखो मैं अगर इन्हें सही तरीके से कर रहा हूँ ना तो यहाँ पे स्पार्किंग भी बननी है। तो देखो वायर गले हुए पड़े हैं, तो इन वायरों को भी हमें तीनों को नया लगा लेना है। तो यहाँ से ट्रांसफार्मर की जो ये लैपिंग है इसको यहाँ से फाड़ लेना है। ठीक है, इसको बंद कर लेते हैं यहाँ से और इसे यहाँ से उखाड़ लेना है इस तरह से।
ये हमने यहाँ से लूप जो है निकाल दिया इसके। तो यहाँ से काम बहुत है इस होम थिएटर के अंदर, आपका समय ज़्यादा नहीं लेंगे और आपको बहुत अच्छे तरीके से सिखाएंगे। वीडियो को पूरा देखा करो, क्योंकि हमारी वीडियो के अंदर बहुत सारे फॉल्ट आपको अलग से भी देखने को मिल जाते हैं, जिनकी वजह से आप बहुत सारी चीज़ों को रिपेयर करने में आसानी से मतलब पता भी लगा सकते हैं कैसे किस तरह से रिपेयर होगी और तरीका क्या होता है। ये तो पता होता है कि हाँ भाई कैसे कैसे ठीक हो, लेकिन तरीका सही क्या होता है वो भी वीडियो में हम हर वीडियो में सही तरीके से समझाते हैं। तो वीडियो को पूरा देखा करो, आपका ही फ़ायदा है इसके अंदर। तो यहाँ से हम इन वायरों को पहले बाहर निकाल देते हैं जी, तीनों वायर को। तो यहाँ से हमने वायर को निकाल लिया। अब हमें ट्रांसफार्मर पे चेक कर लेना है सीरीज बोर्ड में क्या तीनों लूप पे हमारे जो है एम्पियर वोल्टेज बराबर आ रहे हैं। तो चलिए ऑन करा, ऑन करने के बाद देखेंगे यहाँ भी ठीक है और इनसे ये भी ठीक है और ये आपस में ये भी ठीक है। तो चलिए 3 तार ले लेते हैं सेम साइज़ के और इन्हीं वाले वायर को हम यहाँ से हटा लेते हैं, क्योंकि ये वायर अंदर से इतने ख़राब हो चुके हैं कि बाद में दिक्कत देंगे कस्टमर को। तो हमने ये तीनों तार यहाँ से हटा लिए, ठीक है, ये हटा दिए हमने, ये बिल्कुल अलग हो गए। चलिए जी अब हम 3 तार नए ले लेते हैं। तो हमने दोस्तों यहाँ पे 3 वायर ले लिए हैं। 3 वायर में से हमने इस पहले से बंद कर लेंगे, बंद कर लिया। अब यहाँ पे दोस्तों आपको सोल्डरिंग नहीं करनी, मैं सोल्डरिंग का डिसएडवांटेज बता दूंगा आपको वीडियो में ही। आपको यहाँ पे सोल्डरिंग नहीं करनी है, वैसे ही वायर को लपेटना है और इसको ऐसे ही यहाँ पे मोड़ देना है, ठीक है। अब होता क्या है कि दोस्तों मेरे पास यहाँ पे सोल्डरिंग वाला देखो है, ये हारमोनियम का सोल्डरिंग फ्लक्स है, कोई बात नहीं मैं लगा भी सकता हूँ। लेकिन प्रॉब्लम क्या आएगी, यो 1 महीने नहीं चलने का, ये वापसी यहीं आ लेगा दुकान पे। उसका रीज़न ये है, ये करता क्या है कि भाई ये सिर्फ एक लेयर बना देता है इसके ऊपर, उसको अटैच नहीं करता। कॉपर पे तो क्या होता है कि उसमें एक अटैच करके कॉपर बना लेता है, मतलब लेयर बिल्कुल अंदर से ही जड़ कर लेता है। लेकिन ये वाला क्या होता है, इसको ये उसमें बना देता है, मतलब इसके ऊपर एक लेयर बना देता है और वो गलने गलने के बाद कुछ दिन बाद ख़राब हो जाती है। लेकिन वो हम नहीं चाहते कि हमारे काम में कंप्लेन आए जल्दी से, क्योंकि भाई नाम बनाने में टाइम लगता है, ख़राब करने में 1 मिनट भी नहीं लगती। तो हम नहीं चाहते कि भाई नाम ख़राब हो हमारा, ऐसे काम करके दो जो चल जाए। अब जैसे हमने ये वायर लपेटे, ये उससे ज़्यादा लाइफ है, ठीक है, उससे तो ज़्यादा लाइफ है पहले वाले काम से, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखा करो, अगर काम अच्छे से कर रहे हो तो तरीके से ही करो फिर। तो इसको हम यहाँ पे अच्छे से सोल्डर कर लें वायरों को। बाकी ने तीनों को नीचे ले जाके पीसीबी पे यहाँ पे हमने ये टेप लगा दी। अब इन्हें नीचे की तरफ आप फोल्ड कर सकते हैं, वरना ज़रूरत भी नहीं है, फोल्ड नहीं करोगे, पर ये है थोड़ा सा साफ़ सफाई से चमकेगा, उससे जैसा पहले हो रहा था उसमें अच्छा सा लगेगा, इस वजह से बता रहा हूँ। हमने नीचे फोल्ड कर दिया और वायर हम ले आए ऊपर की तरफ, ठीक है, इसको भी ले आए, ये ग्राउंड पे लगा दिया हमने, ठीक है। और इसको भी हमने यहाँ पे इस तरह से फोल्ड कर लिया। अब इसको यहाँ पे इस तरह से करके वापसी लगा देंगे, चाहे आप यहाँ पे चौड़े वाली टेप भी लगा सकते हैं, ठीक है। मतलब ट्रांसफार्मर का जो काम था वो हमारा पूरा यहाँ से हो गया। अब ट्रांसफार्मर के जो ये वायर हैं हमें इनको कर लेना है सोल्डर पीसीबी पे। तो इन्हें यहाँ पे हम पीसीबी पे सोल्डर कर लेते हैं तीनों को। और ये तीनों वायर लगाते समय ये चीज़ का और याद रखना है कि लगाने का इनका सही तरीका क्या है। देखो यहाँ पे जो डायोड की तरफ जाता है वो हमारे यहाँ पे रेड रेड वाले लगेंगे, यानी कि जो जो हमारे मेन पॉइंट है, जो ग्राउंड है वो बीच में लगेगा हमेशा, ये चीज़ आपको याद रखनी है। चलिए हम ग्राउंड वाला पहले बीच में लगा देते हैं, जो कि दोनों कैपेसिटर से आया हुआ है, और साइड साइड का हमारा डायोड की तरफ जो गया हुआ है लगा दिया हमने, और ये यहाँ लग गया, ठीक है जी, परफेक्ट तरीके से लग चुका है। अब हमें क्या करना है कि इसकी आईसी को यहाँ से बाहर करना है। आईसी को निकाल लेते हैं डीसोल्ड वायर से, सिंपल है, डीसोल्ड वायर से निकालने के लिए इसी तरह से हम पेस्ट लगाते हैं और इसको यहाँ पे इस तरह से माउंट कर देते हैं, मतलब इस तरह से लगा के छोड़ते हैं थोड़ी देर के लिए, तो ये सोल्डर जो है खींच लेता है। देखो वहाँ से सोल्डर खींचने ने शुरू कर दिया इस तरह से। तो हम सारे पिनों को डिसोल्ड कर लेते हैं पहले। तो दोस्तों अब हमने आईसी को तो डिसोल्ड कर लिया। अब हम यहाँ पे जो है ना एक बार स्प्रे करके जो यहाँ पे रेजिस्टेंस लगी हुई है इसको एक बार ये देख लेते हैं कि कंडीशन क्या है। अगर रेजिस्टेंस साफ़ हो रही है कपड़े से तो रेजिस्टेंस तो साफ़ हो गई है,
काफ़ी हद तक, ठीक है, मतलब रेजिस्टेंस ठीक है, यहाँ पे रेजिस्टेंस का कोई फॉल्ट नहीं है, रेजिस्टेंस ठीक है हमारी। इसको एक तरफ कर लेंगे, सिर्फ आईसी को हम निकाल लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फिल्टर कैपेसिटर भी जो है ये फूला हुआ है, इसको हमें रिप्लेस करना पड़ेगा यहाँ पे। तो इसको भी निकाल लेते हैं यहाँ से। तो इसको हमने यहाँ से निकाल लिया, ये निकाल लिया। इसकी वैल्यू यहाँ पे 50 वोल्ट 47 10 देख सकते हैं, हमने पहले ले लिया यहाँ पे 50 वोल्ट 47 का ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है, सफ़ा कर लेंगे। अब हम यहाँ से इस आईसी को खोल लेते हैं। इसके अंदर वही है 7265 आईसी है, तो हमने खोल ली। तो आईसी कंडीशन इस तरह से है कुछ, ठीक है। तो हम नई आईसी ले लेंगे, हमारे पास ये नई आईसी है यहाँ 7265, तो इसको कर लेंगे एक तरफ। अब यहाँ पे हमें ये जो ट्रैक ख़राब हुए हुए हैं ना, पहले जहाँ तक ये फटते हैं फाड़ लो, ठीक है, क्योंकि बाद में क्या है दिक्कत करेंगे ये बाद में दिक्कत करेंगे। पहले इनको यहाँ से हटा लेंगे, ये देखो इसका जो ये ग्लू है इसको भी हटा लेंगे। यहाँ पर गया हुआ है ये, यहाँ पर एक जंपर लगा हुआ है, पहले इसको हटा लेते हैं थोड़ा सा। जो कि रिपेयर करने में आसान हो। जो जो इसके जंपर जले हुए हैं ना वो आपको हटा, देखो अभी इसके अंदर करंट जो है ना स्टोर था, ये देखो ये यहाँ तक जल रहा है, इसको यहाँ तक हमने फाड़ लिया, ये हम यहाँ तक इसे फाड़ लेंगे, ठीक है जी। उसके बाद हमारा दूसरा जंपर है यहाँ पे, इसको भी फाड़ लेंगे, क्योंकि अगर हमने इनके ऊपर लगा दिया तो क्या होता है पीसीबी में अगर एक बार आग लग जाती है तो क्या होता है, जब तक वो प्रिंट नहीं हटता ना वहाँ से, बिल्कुल हट नहीं जाता, जब तक वहाँ पे आग लगने के चांसेस पूरे पूरे रहते हैं। तो ये प्रिंट जो है यहाँ जा रहा था, तो इसको भी यहाँ से फाड़ लेंगे, ये हमने यहाँ से यहाँ तक, जहाँ तक ठीक है वहाँ तक फाड़ दिया, ठीक है। इसको जो जंपर हमारा था यहाँ पे वापसी इसको लगा देंगे। अब जब प्लस माइनस वोल्टेज नहीं जाएंगी आईसी पे तो सीधी सी बात है दूसरी आईसी पे भी करंट नहीं जा रहा होगा, और जब करंट नहीं जाएगा सीधी सी बात है हमारी वहाँ से भी आउटपुट नहीं आएगी। तो अब हम नई आईसी लगा लेते हैं इसको। तो ये TDA 7265 आईसी है मेरे पास, इस पर हीट कंपाउंड लगाते हैं हम थोड़ा सा। हीट कंपाउंड लिया हमने, इसे यहाँ से अच्छे से लेपिंग कर देते हैं इसमें। तो हमने लेपिंग कर दी है और इसके बाद यहाँ पे इसको डब्बी को लगा देंगे। चलिए इसको लगा देते हैं आईसी को। प्रिंट एरिया वहाँ पे सब साफ़ है। थोड़ा सा नई आईसी है, लगाने में दिक्कत आ सकती है क्योंकि ऐसा होता है इसकी पिन थोड़ी सी उधर इधर रहती हैं, वो थोड़ा सा सेट बिठाने में टाइम लग जाता है, तो हम इसको भी बिठा देंगे। कोई ट्वीज़र वगैरह ले लेंगे, उससे सेट कर लेंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पे पहली पिन जो है थोड़ी दिक्कत कर रही थी, तो यहाँ पे पिन आ गई है परफेक्ट, ठीक है। पहले आपको आईसी को ही सेट बिठाना है, क्योंकि अगर आपने आईसी सेट नहीं बिठाई तो बाद में प्रिंट फट जाएंगे पेच लगाने के बाद। एक दो प्रिंट तो इसके जले हुए हैं जो फट रहे हैं इसमें, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है, आईसी परफेक्ट तरीके से लग गई यहाँ पे, ये हमने लगा दी, ठीक है। अब यहाँ पे जो ट्रैक्स हैं उनकी सोल्डिंग कर लेंगे, और जो हमारा फिल्टर कैपेसिटर था हम इस फिल्टर कैपेसिटर को भी ले लेंगे जो हमारा यहाँ पे फूला हुआ था। तो यहाँ पे इसको भी यहाँ पे माउंट कर देंगे, तो हमने इसको भी यहाँ पे लगा दिया, ठीक है जी, ये यहाँ पे लग गया। अब इसी के साथ जो हमारा यहाँ पे प्रिंट अटैच था, इसी से ही देखो यहाँ पे दिखाओ एक बार, देखो वायर नहीं दिखना चाहिए, ये इधर कर लो थोड़ा कैमरा, देखो इसी के साथ जो अटैच था ना ये यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे, तो इसी में यहाँ पे जंपर करके
देखो इसको तो हम कर लेंगे एक तरफ, इसी पे जंपर करके यहाँ पे लेके जाएंगे। चलिए आपके सामने कर देते हैं। तो थोड़ा पीछे हटेंगे, यहाँ पे शोल्डर कर लेते हैं बड़े प्यार से। शोल्डर आपको 68 ग्रेड का ओरिजिनल यूज़ करना है, बॉन्ड का, अगर आप फिनिशिंग चाहते हैं काम में। अगर आप नॉर्मल काम चाह कर रहे हैं बिजनेस पर्पज़, तो भाई कोई नहीं, आप कैसा भी लगा लो। तो यहाँ पर हमने कर दिया। अब हमने ये जो ये वाला पॉइंट लिया था, इसको इधर से घुमा करके इस तरह से लेंगे हम। यहाँ पर देखो, ये हमने क्यों लिया ऐसे, क्योंकि इसका ट्रैक भी यहाँ पे वो हो जाएगा इनबिल्ड, और साथ ही साथ ये ट्रैक हमारा यहाँ से जा करके ये यहाँ पर भी आ जाएगा। ये देखो, अब इसको हम यहाँ पे सोल्डर कर देंगे। ये देखिए, इसको यहाँ पे इस तरह से कर देंगे। परफेक्ट तरीके से हो चुका है। तो अब हम इसे दोस्तों यहाँ से कट कर लेते हैं, जो एक्स्ट्रा लैग है इसकी। ये एक्स्ट्रा लैग को कट कर देंगे। ठीक है। अब यहाँ से जो हमारे जंपर थे दोस्तों, दोनों ट्रैक्स हैं, इनको हमें जोड़ना है 2 बारीक वायर की सहायता से। चलिए मैं वायर ले लेता हूँ 2। तो दोस्तों हमने यहाँ से 2 जंपर ले लिए हैं। तरीके से काम कर रहे हो तो पॉजिटिव पे पॉजिटिव लगा करके हम पॉजिटिव ही लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे नॉर्मल जंपर नहीं करने हैं आपको। हमने यहाँ से ले लिया जंपर, और एक जंपर ले लिया हमने यहाँ से, जहाँ तक ये एंडेड थे। अब इसको निगेटिव वाले को जहाँ से ट्रैक आ रहा है वहाँ पे लगा देंगे। ठीक है। थोड़ा सा हमने वायर एक्स्ट्रा लिया है, तो हम इसे यहाँ ना लगा के यहाँ लगा लेंगे, बात एक ही है। ठीक है। और पॉजिटिव वाला हम यहाँ पर लगा देंगे। तो इसको यहाँ से निकाल के हमें यहाँ पे अटैच कर देना है। ठीक है। और पॉजिटिव वाले को हमें यहाँ पर अटैच कर देना है। ये भी फिल्टर कैपेसिटर का ही एक पॉइंट है। तो हमारी वहाँ पे सप्लाई अब जाने के लिए रेडी है। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं इसको। वेलकम टू मैजिक स्टार ब्लूटूथ मोड। तो आपने देखा दोस्तों, यहाँ पे जो है हमारा साउंड वो प्रॉपर आ चुका है, अब जैसे आना चाहिए। तो चलिए एक बार इसको बजा कर भी चेक कर लेते हैं। ठीक है, इसे कनेक्ट कर लेते हैं। देखो कनेक्ट हो चुका है आपके सामने। थोड़ी सी आवाज़ मंदी कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा हो रही है आवाज़। ठीक है। अब यहाँ पे कोई भी एक सॉन्ग प्ले कर लेंगे, जो भी हमारा सॉन्ग था, और NCS में देख लेंगे एक बार। तो हमें कोई भी एक NCS सॉन्ग प्ले कर लेंगे, और हमने ये देख सकते हैं। तो हमारा परफेक्ट तरीके से होम थिएटर चल चुका है दोस्तों। हमने काफ़ी मेहनत करी इस वीडियो में। प्लीज़ एक वीडियो को लाइक कर देना, और आपको काफ़ी अच्छे से सिखाया और तरीके से आपको समझाया। वीडियो अच्छे तो एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, और साथ में एक प्यारा सा कमेंट करना आप वीडियो को पूरा, और कहाँ से कब तक और कैसे कैसे आप कहाँ से देख रहे हैं। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय श्री राम।